अभी हम लोग जा रहे हैं फीस। आप लोग को फीस अच्छी लगी तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम लोग जा रहे हैं छत पर मच्छी रखे, मतलब मच्छी रखे छत के ऊपर 3 तल्ला के ऊपर जाते हैं। देख सकते हो गाइस आलिया जो जल्दी चढ़ कर और सब आप चुके हैं। चलो देख सकते हो लोग फाइनली छत के ऊपर आ चुके हैं। हम लोग का फिशेस देखने के लिए रेडी हो जाओ आप भी गाइस, लाइक कर दो। चलो देख सकते हो फिशेस। आप लोग गाइस लाइक नहीं करते हो, इतना मेहनत से वीडियो बनाते हैं, सिर्फ 2-3 लाइक से आते हैं। तो कोई बात नहीं, 2-3 लाइक से के लिए वीडियो बनाएंगे। देख सकते हो गाइस ये फाइटर, तो 5 फाइटर है। क्वालिटी दिखा रहे हैं आप लोग को, देख सकते हो फाइटर। गाइस नज़र नहीं आता, कभी बहुत धूप है। अभी टाइम हो रहा 2:30 बज रहा। जल्दी से लगा देते हैं फाइटर का ढक्कन। इधर मोली है, इसमें गप्पी है। अब हम लोग को दिखा रहे हैं, इधर बहुत बड़ा बड़ा फिशेस देख सकते हो, देखो बस अभी हम कैमरा पोंछ रहे हैं, मतलब मोबाइल का फ़ोन अभी पोंछ कर दिखाते हैं। तो बस अभी हम लोग साफ कर लिए मोबाइल का कैमरा। देख सकते हो क्वालिटी आप लोग को चेक कराए, चलो कराते हैं। ये काला वाला का देख सकते हो, ये दोनों का देखो सब कितना बड़ा। ये लोग को डिस्टर्ब ना करते हुए देख सकते हो ये कितना बिग साइज है, बहुत बड़ा। ये लोग को डिस्टर्ब नहीं करते हैं, अभी तो ये लोग रोने लगेगा। तो डिस्टर्ब करने से लोग मर भी सकता है, लोग नाजुक रहर होता है। जैसे ये लोग ढक्कन लगा देते हैं, इसके ऊपर कुछ चाप देते हैं। आप लोग का ये फिशेस दिखा दिए। ये था हम लोग का छोटा सा ब्लॉग। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।